तस्वीरों में नजर आ रहा ये आलीशान फार्म हाउस, शानदार कोठी, गार्डन के बगल में स्विमिंग पूल और शानदार रिजॉर्ट अवैध प्रॉपर्टी है। ये सारी जमीन दिल्ली के फॉरेस्ट विभाग की है, जिसमें फॉरेस्ट विभाग ने 130 एकड़ जमीन पर फैले हुए इस विला पर बुलडोजर चलाया। करीब 28 तारीख को पहला फेज हुआ था भाटी गांव में। रेवेन्यू के द्वारा जो डिमार्केशन किया गया ज़मीन का, इसको 3 फेज में बांटा गया है। फर्स्ट फेज 28 को हुआ था डिमोलिशन। सेकेंड फेज के तहत आज हो रहा है डिमोलिशन। उससे करीब करीब आज 130 एकड़ ज़मीन खाली कराया जाएगा। इस पर बहुत सारे फार्म हाउसेज हैं और बहुत सारे लोग इंक्रोचमेंट कर रखे हैं, बंगलो बना रखे हैं, स्विमिंग पूल बना रखे हैं। तो उसको आज हम लोग उसको खाली करवा रहे हैं। लगभग कितने जेसीबी आई और इसको 30-35 जेसीबी और सिक्योरिटी के हिसाब से पुलिस और हम लोग ये ज्वाइंट टीम है हमारा। रेवेन्यू के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ रेवेन्यू की टीम है, पुलिस की टीम है, सारे लोग सिविल डिफेंस की टीम है। सारे लोग आज सुबह 6 बजे से हम लोग डिमोलिशन। अधिकारियों का कहना था कि डिमोलिशन की ये प्रक्रिया आगे भी चलती रहेगी। वहीं जिनका फार्म हाउस टूटा है, जिनका कहना है कि उनके पास सारे कागजात होने के बावजूद उनकी प्रॉपर्टी को गिराया गया। दिल्ली से राकेश सोनी के साथ प्रियंका की रिपोर्ट, नवोदय टाइम्स।